नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल, आदाब। और आप रहें आबाद, खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और आनंदित रहें। एक तो आपसे छोटा सा निवेदन है कि जिन्होंने ये जो जगदीश मुनि रेकी के नाम से चैनल सब्सक्राइब किया है, तो इसके अंदर जो भी हम ये क्लिप वीडियो डालते हैं कि कम से कम जिन्होंने सब्सक्राइब किया है वो बिल्कुल स्वस्थ रहें, किसी प्रकार की कोई उनको तकलीफ ना हो, बीमारी ना हो। तो आपको हम कोई ना कोई वीडियो डालते हैं जिसमें आपके स्वास्थ्य संबंधी जो है वो वीडियो होता है, तो उसको लाइक और शेयर जरूर करना है ताकि और भी फ़ायदा ले सके और आप जो है बिल्कुल स्वस्थ रहें। हमारे वीडियो बनाने से मैं कहता हूँ एक आदमी को फ़ायदा हो जाए तो भी हमें खुशी है, और आप सब लोग इसका फ़ायदा लें तो हमें बहुत ही खुशी है। तो आज एक छोटा सा आपको फार्मूला बता रहे हैं, क्योंकि अभी सर्दी चल रही है। सर्दी के लिए मैंने एक पहले नज़ला ज़ुकाम के लिए बनाया था। ये जैसे नज़ला ज़ुकाम अगर लंबा रह जाए तो उसके बाद थोड़ी खांसी वगैरह भी हो जाती है, गला ख़राब हो जाता है। तो उसके लिए एक छोटा सा फार्मूला आप नोट कर लीजिए। आपको क्या करना है, 1 चम्मच शहद हनी लेना है। उसके अंदर 1 चम्मच ही सौंठ जो होती है, अदरक जो होती है जब वो सूख जाती है तो सौंठ बन जाती है, उसको थोड़ा सा मामदस्ते के अंदर कूट करके और मिक्सी में उसको बढ़िया पाउडर बना लेंगे। घर में तैयार करेंगे उसका बहुत ज़्यादा फायदा है। बाजार में जो पिसा हुआ मिलता है उसमें इतना ज़्यादा रस नहीं होता। तो आपको क्या करना है, अदरक को सुखा लीजिए, उसको मामदस्ते के अंदर थोड़ा कूट लीजिए और उसके बाद उसका जो पाउडर है मिक्सी में बना करके 1 चम्मच आपको सौंठ का पाउडर लेना है। दोनों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद उसमें 1 चुटकी काली मिर्च डाल देंगे। और ये जो औषधि है इसको रात को सोते समय आप जरूर लेना है। अभी से शुरू कर दीजिए। आप इसको रोज भी ले सकते हैं, 2 दिन छोड़ के भी ले सकते हैं, लेकिन लेते रहिए, क्योंकि एक बार जब खांसी हो जाती है तो वो कई दिन तंग करती है। तो इसलिए तकलीफ हो चाहे ना हो, आप इसका प्रयोग करते रहिए। रोज घर में बोलिए, 1 शहद की शीशी आप ले आइए और 1 चम्मच ये पाउडर डालिए, 1 चुटकी जो है काली मिर्च डालिए, और अगर इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक डालोगे तो और भी बढ़िया हो जाएगा। तो ये आप रात को सोते समय रोज इसका प्रयोग करेंगे ताकि आपको खांसी ना हो, आपको तकलीफ ना हो, आप आराम से सोएं और आराम से उठें, और दिन भर आप अपनी जो भी सेवा करते हैं उसको मन से और खुशी से करें। ये प्रयोग जरूर कीजिएगा। नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल।